देखो मेरे दोस्त। देखा, ये तुम्हारे बच्चों को बड़ा होके खा जाएगा। अच्छा तो हटा दो फिर मेरे बच्चों से दूर उसको। ये साला ब्लैक पैंथर बच्चे को गायब करने के चक्कर में है, लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। होने नहीं दूंगा। अरे यार, यहाँ तो बिल्लू जी पहरा दे रहे हैं। हाय हाय, क्या रख के गया है, जाके देखता हूँ। काला बच्चा गया। हाय हाय, ये साला काला बच्चा लेके चला गया। अभी इसको बताता हूँ मैं। बताता हूँ। तो फिर ये मोबाइल गया तेजाब में। हाथ हटा और तेजाब में गया मोबाइल। अरे यार बिल्लू, ऐसा ना करना यार प्लीज। साले भूतिया इंसान, ये लो तमाचा खाओ। ये ट्रेलर था, जाके ब्लैक बच्चे को ले आओ, वरना तुमको और मोबाइल दोनों को तेजाब में डाल दूंगा।